क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग सोते हुए खर्राटे क्यों मारते हैं? ये कई कारणों पर निर्भर करता है। आइए नजर डालते हैं उनमें से कुछ कारणों पर। जबड़े की कमजोर मसल्स या चीन पर ज्यादा वजन से सोते समय मुंह खुल जाता है। इसी वजह से हम मुंह से सांस लेने लगते हैं। अब वो सांस की हवा मुंह के पीछे के सॉफ्ट टिश्यू को वाइब्रेट करती है, जिससे खर्राटे आने लगते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात, शराब गले की मसल्स को रिलैक्स करती है और वायु मार्ग या एयरवे पार्शियली ब्लॉक हो जाता है। अब अंदर से बाहर बहने वाली हवा रिलैक्स्ड मसल को वाइब्रेट करती है, जिससे खर्राटे आने लगते हैं। और हाँ, नींद की कमी की वजह से गले के मसल सैग या स्थिर हो जाती है, इससे भी खर्राटे आते हैं। अब कुछ खर्राटे दूसरों की तुलना में अधिक तेज या कठोर क्यों होते हैं? आइए जानते हैं इसके पीछे के कुछ रीजंस के बारे में। अधिक वजन वाले लोगों के गले में आमतौर पर अधिक टिश्यू मास होता है, इससे एयरवे की एक्सेसिव ब्लॉकेज होती है और लगातार कठोर खर्राटे आते हैं। और खांसी या टेढ़े मेढ़े नाक के पार्टीशन से नेचुरल एयर फ्लो में रुकावट आती है, इससे भी एक्सेसिव और तेज खर्राटे आते हैं। अब क्या आप जानते हैं कि महिलाएं पुरुषों की तुलना में कम खर्राटे लेती हैं? कारण जानने के लिए पहला कमेंट पढ़ें।